नमस्कार दगड़ियों, मैं शेफ़ हरीश सिंह राणा आज आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यू रेसिपी। तो मैं आज आपसे शेयर करूँगा मंडुवे की बाड़ी, जो सर्दियों में काफ़ी लाभदायक माना जाता है। हमारे जो हेल्थ इश्यूज़ होते हैं बच्चों में, जवानों में, बुड्ढों में, सर्दी जुकाम, तो उस चीज़ के लिए काफ़ी लाभदायक। मंडुवे के आटे में फाइबर पाया जाता है, जो वज़न घटाने में काफ़ी मददगार है। गैस, कब्ज़ की समस्याएँ भी दूर होती हैं और शुगर पेशेंट के लिए काफ़ी लाभदायक है। चलिए शुरू करते हैं, क्या प्रोसेस है मंडुवे की बाड़ी बनाने का। तो ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं चाहिए होते हैं, इसके लिए हमें मंडुवे का आटा, घी और हम गुड़ का एक शरबत बना लेंगे। बस इन तीन ही आइटमों से हमारा मंडुवे की बाड़ी तैयार होगी। तो चलो चलते हैं।